भाई लोग आप फोन देख के स्किप मत किया करो प्लीज, पूरा वीडियो देखा करो, रिव्यू दिया करो, फॉलो सब्सक्राइब शेयर जरूर करना। मिनी 12/512 GB 65,000 का ये फोन है। क्या इस 65,000 को फोन को परचेस करना चाहिए? आप कमेंट में जरूर बताना। मेक योर मोमेंट्स। इसका फर्स्ट लुक ऐसा रहने वाला है, बहुत प्यारा। ये व्हाइट सा कलर देख रहे हो, ये कुछ आर्टिफिशियल डिजाइन करके रखा हुआ है ओप्पो ने। 65,000 रुपए का फोन है गाइस। आप कमेंट में जरूर बताओ क्या 65,000 का फोन लेना चाहिए, आईफोन बेस्ट है या ओप्पो? कमेंट में जरूर बताओ।